गाइस, मैं हूं समरन नायत और आप देख रहे हैं समरन नायत यूट्यूब चैनल। इस वक्त आप देख सकते हैं कि मरी का मौसम जो है वो बिल्कुल नीट एंड क्लीन है। कोई बादल नहीं है और धूप है, लेकिन हवा ठंडी है, तो मौसम बहुत मज़े का है। बाकी फ़िलहाल बर्फ़बारी का बारिश का कोई इम्कान नहीं है। और ये आप सामने देख सकते हैं टॉप पे जो है वो आर्मी एरिया है। ये सामने से मोटरवे एक्सप्रेसवे जा रही है और इस पे आके आप अगर इधर से आएंगे तो आपको बहुत इजी होगा ये रास्ता। जो है वो माल रोड पे जाने के लिए भी, और रमादा की ब्रांच भी है, सुजो एडवेंचर पार्क भी है। और मौसम इस वक्त बस बिल्कुल जो है वो क्लियर है। कोई बारिश, कोई बादल, कोई बर्फ़बारी का फ़िलहाल इम्कान नहीं है। अच्छा जी, मज़ीद ऐसी वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा अगर पसंद आ जाए तो। थैंक यू, अल्लाह हाफ़िज़।